سبحان اللہ یہ ہے قوم کی خدمت کا جذبہ ذرا دیکھیے تو قتل کی دھمکی کا مولانا آزاد پر کچھ بھی اثر نہیں ہوا پھر بھی کہتے ہیں اسلام اس حکومت کو خدا کی مرضی کے مطابق نہیں سمجھتا جو پارلیمنٹری اور دستوری نہ ہو یہ مقصد مسلمانہ نے ہند کو ہندوؤں سے نہیں بلکہ قرآن سے سیکھنا چاہیے اور جمود کی جگہ حرکت آہستگی کی جگہ تیزی بزدلی کی جگہ ہمت اور گورنمنٹ پہ اعتماد کے بجائے خدا اور اس کے بخشے دین پر بھروسہ کرنا چاہیے ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ مولانا آزاد ہماری آزادی کی لڑائی کو اسلام کے راستے سے لے جا رہے ہیں حد ہو گئی شہرت کی سنا ہے ہر ہفتے 26,000 کاپیاں چھپتی ہیں الہلال کی جو آج ایک اردو اخبار کے لیے بہت بڑی بات ہے بالکل اور پچھلی کاپیاں ہزاروں میں الگ چھاپی جا رہی ہیں اور علامہ نیاز فتح پوری نے تو کمال کر دیا بھائی ان کو یہ نہیں لکھنا چاہیے تھا کہ آزاد الہلال میں جو بھی لکھتے ہیں اس کا جواز قرآن مجید سے پیش کرتے ہیں اس سے الہلال کی اور بھی اہمیت بڑھ گئی اما حیرت تو اس بات کی ہے کہ انگریز سرکار الہلال کے خلاف کوئی کاروائی نہیں کر رہی ہے ہاں ویل ویل آزاد آئی ایم ڈپٹی کمشنر آف پولیس تشریف رکھیے ہم تو کب سے آپ کا انتظار کر رہے تھے یہ نوٹس ہے 2,000 روپیہ سیکیورٹی ڈپازٹ دینے کا ہے آج 18 سپٹمبر ہے 27 سپٹمبر تک نہیں دیا تو الہلال بند سمجھا ڈپٹی کمشنر صاحب ضمانت کا روپیہ تو اسی تاریخ سے بطور سرکاری امانت علیحدہ رکھ دیا گیا تھا جس دن الہلال پریس کا ابتدائی سامان خریدنے کے لیے پیسہ نکالا گیا تھا سچ تو یہ ہے کہ اس امانت کی حفاظت کرتے کرتے ہم اکتا گئے تھے اور اب تو وقت آ گیا تھا کہ اگر کوئی اسے لینے کے لیے نہ آتا تو ہم خود ہی اسے پیش کرنے کے لیے آگے بڑھتے برطانیہ کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ ہندوستانی عوام کی مرضی کے خلاف عالمی جنگ میں ہندوستانی فوجوں کو جھونک دے اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہندوستانی فوج کے مسلمان افسر اور سپاہی ترک فوجوں سے لڑ کر برطانیہ کے لیے اپنی جان دے دیں میں اس کے خلاف پوری شدت سے اپنی آواز بلند کروں گا چاہے کچھ ہو جائے بھائی ذرا اس تصویر کو دیکھنا برطانیہ کے دوست بیلجیم کے سپاہیوں کی ہے جس کا جرمن فوج نے صفایا کر دیا یہ اس سے پہلے کی تصویر ہے دکھائیے مولانا آزاد اس کے نیچے لکھتے ہیں بیلجین سپاہ کا ایک گروہ جنگ سے پہلے آرام کر رہا ہے راحت کی آخری گھڑیاں تھیں جو اس بدبخت قوم کو نصیب ہوئیں پھر قرآن مجید کی ایک آیت ہے جس کا ترجمہ ہے اور اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا لیکن وہ خود ہی اپنے آپ پر ظلم کر رہے ہیں سچ کہہ رہے ہیں یہ دیکھ کر تو انگریز سرکار کی جان ہی جل جائے گی صحیح الہلال کا مصر پر الہباد کا پیپر پائنیا ہارش ایڈیٹوریل لکھتا ہے کنفسکیٹ الہلال سیکیورٹی آف روپیز 2,000 اینڈ ڈیمانڈ اندر ون آف روپیز 10,000 انڈرسٹینڈ یس سر لیکن 10,000 کی رقم بہت بڑی ہوتی ہے بھیا میرے پاس ہوتے تو میں دے دیتا لیکن میری تنخواہ 10 روپے مہینہ ہے اور میری صرف 8 روپے کوئی بات نہیں ہم الہلال کی ضمانت کے لیے چندہ اکٹھا کریں گے صحیح کہتے ہو تم ایک ایک پیسہ دو دو پیسے جمع کر کے الہلال کی ضمانت کی رقم پوری کریں گے نکالیے بسم اللہ چاچا الہلال کی ضمانت کے لیے جو بھی دے سکتے ہیں الہلال کی ضمانت کے لیے جو بھی دے سکتے ہیں جی لیجیے الہلال کی ضمانت کی رقم پوری کرنی ہے کیوں نہیں شکریہ کیا ہم آزاد صاحب سے مل سکتے ہیں ہاں ہاں شکریہ ہم سب آپ کے ساتھ ہیں سب آپ کے ساتھ ہیں شکریہ خدا حافظ خدا حافظ ہماری بہترین تمنائیں آپ کے ساتھ شکریہ بہت بہت شکریہ خدا حافظ شکریہ
خدا حافظ. آداب. مولانا صاحب. میرے بھائی کیا خبر لائے؟ حضرت 10,000 تو جمع نہیں ہوئے ہیں، کوئی 6,500 ہی اکٹھے ہوئے ہیں. 6,500؟ میری نظر میں ان کی قیمت 10,000 سے بھی بہت زیادہ ہے، لیکن اس سے گورنمنٹ کی بھوک نہیں مٹے گی. کیا کیا جائے؟ آپ ایسا کیجئے، اس رقم کو انڈین پریس ایسوسیشن کے نام جمع کروا دیجئے اور اس کا اعلان کر دیا جائے. بہتر. تو اس کا مطلب یہ کہ الہلال بند؟ جی، لیکن الہلال کے یہ 3 سال صرف اردو صحافت ہی میں نہیں بلکہ ہماری جنگ آزادی کی تاریخ میں بھی ہمیشہ یادگار رہیں گے. اس میں کوئی شک نہیں. اب کیا ارادہ ہے مولانا؟ اب تو پریس بھی سرکار ضبط کر لے گی. ہمت مرداں مدد خدا، نیا پریس، نیا اخبار، البلاغ. البلاغ، البلاغ، مولانا آزاد کا نیا اخبار البلاغ. مولانا آزاد کا نیا اخبار البلاغ. ذرا ہمیں بھی دکھائیے. ٹھہرو ٹھہرو، پہلے مجھے تو دیکھ لینے دو، بعد میں سب کو باری باری ملے گا. سنو، آزاد کیا لکھتے ہیں؟ در حقیقت انسان کے نزدیک وطن و قوم اور رنگ و زبان کی تفریق کوئی چیز نہیں. انسان کے تمام دنیاوی رشتے خود انسان کے بنائے ہوئے ہیں. اصلی رشتہ صرف ایک ہے، اور وہ وہی ہے جو انسان کو اس کے خالق اور پروردگار سے نزدیک کرتا ہے. وہ ایک ہے، اور اس کے ماننے والوں کو بھی ایک ہی ہونا چاہیے. سبحان اللہ، وہی آزاد، وہی ان کا قلم. سچ کہا ہے، خدا ایک اور اس کے سارے بندے ایک، پھر ہم آپس میں کیوں لڑیں؟ الہلال اور البلاغ سے مسلمانوں کے سوچنے کے انداز اور عمل میں بڑا فرق آ گیا ہے. وہ جس ہال میں سکڑے ہوئے بیٹھے تھے، اب اس سے باہر نکل آئے. ایسا جوش اور ایسا ہنگامہ پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا. مجھے خوشی ہے کہ آپ اپنے مقصد میں کامیاب رہے. ہاں، لیکن البلاغ کو بھی حکومت چلنے نہیں دے گی. مگر جب تک میں زندہ ہوں، اپنی زبان اور اپنے قلم سے. I'm Deputy Commissioner of Police. ہم اندر آنے کو مانگتا. ذرا ٹھہریے، میں آ رہا ہوں. دروازہ کھولو جلدی. یہ ہے سرچ وارنٹ. آئیے اندر آئیے. اور یہ ہے ایکسٹرنمنٹ آرڈر انڈر سیکشن 3 آف ڈیفینسو انڈیا ریگولیشن. تم کو آرڈر دیا جاتا ہے کہ 4 دن کا اندر تم کھاکتا چھوڑ دو. سرچ ایوری روم تھرلی، انڈرسٹینڈ؟ میرے بھائی، آپ لوگ یہ کیا کر رہے ہیں؟ بھائی، کس طرح کی تلاشی ہے؟ آپ لوگ میرا کتب خانہ تباہ کر رہے ہیں. ہاتھ ہو گئے، پیچھا ٹپ. دیکھیے جناب، آپ یہ ٹھیک نہیں. ارے بھائی، یہ سیاسی تحریریں نہیں ہیں، مذہبی تحریریں ہیں. تمہارے اپنے مذہب کی، پڑھ لو. میرے بھائی، ادھر زنانا ہے.
good. Very good. Cello. कमबख्तों ने कुछ भी नहीं छोड़ा, आपकी बरसों की मेहनत को आग लगा दी। अब बंगाल छोड़कर जाएंगे कहां? पंजाब, दिल्ली, यूपी, बंबई में पहले से ही आपका दाखिला मना है। ये तो सोचना पड़ेगा। मैं भी चलूंगी। नहीं जुलेखा, आजाद जहां भी जाएगा उसे आजाद नहीं रहने दिया जाएगा। तुम्हारा रोना मुझे अच्छा नहीं लगता। मुझे उम्मीद थी कि मेरी जिला वतनी पर तुम मुझे मुबारकबाद दोगी, हंसी खुशी मुझे विदा करोगी। जुलेखा बेगम, हिंदुस्तान की आजादी के लिए अब तक मैं कलम उठाता रहा, अब कदम भी उठा रहा हूं। ये तो सिर्फ इब्तदा है, इंतहा नामालूम। मेरी नजरें मुस्तकबिल में बहुत दूर तक जा रही हैं और मैं देख रहा हूं कि हिंदुस्तान की जंगी आजादी के लिए मुझे दूसरे मुजाहिदों के साथ बहुत सी मुश्किलें झेलनी होंगी, तकलीफें उठानी होंगी। मैंने तय कर लिया है कि कुछ भी हो मैं सब कुछ बर्दाश्त करूंगा। तुम मेरी शरीके हयात हो, तुम्हें भी सब कुछ बर्दाश्त करना होगा और मेरी हिम्मत बढ़ानी होगी। सुलेखा, मैं कभी तुम्हें फूलों की सेज तो न पेश कर सका, लेकिन अब कांटों का बिस्तर ही दे सकता हूं। जाइए, मैंने आपको खुदा की अमान में दिया, मेरी दुआएं आपके साथ रहेंगी। मैंने जिला वतन होकर रांची में रहने का फैसला किया और रांची से बाहर मोराबादी में रहने लगा, जहां 6 महीने बाद नजर बंद कर दिया गया। ज्यादा वक्त लिखने पढ़ने में गुजरता, तर्जुमानुल कुरान के कागजात तलाशियों में जाया हो गए थे। वो काम फिर से शुरू किया। मौजूदात पर किताबें लिखता रहा। नजरबंदी से पहले रांची की जामा मस्जिद में वाज करता और कुरान मजीद का दर्श देता। वक्त का कारवान गुजरता रहा। मौलाना साहब, मौलाना साहब, नमस्ते। नमस्ते। आदाब। माफ कीजिएगा, आपको तो पता ही होगा कि मैं यहाँ बेसरो सामाने की हालत में हूँ। आप लोगों को बिठाने के लिए भी? नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है मौलाना साहब, हम सिर्फ आपका 1 मिनट लेंगे। फरमाइए, मेरे लायक कोई खिदमत? बात यह है मौलाना साहब कि हमने आपकी तकरीर की तारीफ तो बहुत सुनी, लेकिन तकरीर कभी नहीं सुनी। कहीं आपकी तकरीर हो तो हमें बताइए, हम जरूर आएंगे। मेरे भाई, सियासी तकरीर तो मैं कर नहीं सकता, पाबंदी है। मजहबी वाज कर लेता हूँ, वो भी मस्जिद में। आप वहाँ बड़े शौक से तशरीफ ला सकते हैं। हम और मस्जिद में? हमें मस्जिद में आने दिया जाएगा? हम मस्जिद में आ सकते हैं? आप बड़ी खुशी से वहाँ आ सकते हैं, कोई एतराज नहीं करेगा। सच? हाँ मेरे भाई।
अपने ख्याल में मुझे मुजरिम समझती है और इसलिए सजा दिलवाना चाहती है, तो मैं पूरी साफ दिली के साथ तस्लीम करता हूं कि यह कोई खिलाफ तवक्को बात नहीं जिस पर मुझे एतराज हो। मिस्टर मजिस्ट्रेट, अब मैं और ज्यादा वक्त अदालत का ना लूंगा। यह तारीख का एक दिलचस्प और इबरतंगेज बाब है जिसकी तरतीब में हम दोनों यकसा तौर पर मशगूल हैं। हमारे हिस्से में मुजरिमों का यह कटहरा है और आपके हिस्से में मजिस्ट्रेट की वो कुर्सी। मैं तस्लीम करता हूं इस काम के लिए वो कुर्सी भी उतनी ही जरूरी चीज है जिस कदर यह कटहरा। आओ इस यादगार और अफसाना बनने वाले काम को जल्द पूरा करें। मौरिख हमारे इंतजार में है और मुस्तकबिल कब से हमारी राह तक रहा है। हमें जल्द जल्द यहां आने दो। ये काम अभी और कुछ दिन जारी रहेगा, यहां तक कि एक और अदालत का दरवाजा खुल जाए। ये खुदा के कानून की अदालत है, वक्त इसका जज है। वो अपना फैसला लिखेगा और उसी का फैसला आखिरी फैसला होगा। एक साल की सजा हुई है उन्हें, सिर्फ एक साल। ये तो कुछ भी नहीं। देखो अम्तस सलाम, ये चिट्ठी तो उर्दू में है। किसकी है? मौलाना आजाद की बेगम ने लिखी है। क्या लिखा है? महात्मा जी आदाब। नमस्ते। मेरे शौहर मौलाना अबुल कलाम आजाद के मुकदमे का फैसला आज सुना दिया गया। उन्हें सिर्फ एक साल सख्त कैद की सजा दी गई। ये निहायत ताज्जुब अंगेज तौर पर उससे बदरजाह कम है जिसके सुनने के लिए हम तैयार थे। अगर सजा और कैद कौमी खिदमात का मुआवजा है तो आप तस्लीम करेंगे कि इस मामले में भी उनके साथ नाइंसाफी बरती गई? ये तो कम से कम भी नहीं जिसके वो मुस्तहिक थे। मैं पहले 4 साल तक उनकी नजरबंदी के जमाने में अपनी एक इब्तदाई आजमाइश कर चुकी हूँ और मैं कह सकती हूँ कि इस दूसरी आजमाइश में भी पूरी उतरूंगी। मैंने इरादा कर लिया है कि उनकी सजायाबी के बाद मुझे अपनी नाचीज हस्ती को अदाए फर्ज के लिए वक्फ कर देना चाहिए। मैं आज से बंगाल सूबे खिलाफत कमेटी के तमाम कामों को अपने भाई की मदद से अंजाम दूंगी। क्या सोच रहे हैं बापू? आजाद हिंदुस्तान का इतिहास बनते देख रहा हूं। मुबारक हो, कांग्रेस में फूट पड़ गई। इससे मुस्लिम लीग को बहुत फायदा होगा। जी हाँ, लीग कांग्रेस लखनऊ पैक्ट 1916 के तहत कांग्रेस ने काउंसिल्स में मुसलमानों की अलहदा सीट्स तस्लीम कर ली हैं। उन सीट्स के लिए हमारे उम्मीदवारों के मुकाबले में स्वराज पार्टी के मुसलमान उम्मीदवार होंगे, लेकिन उनके जीतने का कोई चांस नहीं। मैं तो कहता हूँ मुस्लिम लीग सब सीटें जीतेगी। मियां आजाद रिहा हो गए हैं, देखें क्या गुल खिलाते हैं। पता नहीं प्रो चेंजर्स का साथ देते हैं या नो चेंजर्स का। जवाहरलाल दिखाई नहीं देते? लखनऊ डिस्ट्रिक्ट जेल में हैं। मैं भी हाल ही में नैनीताल जेल से रिहा किया गया हूं। ओ,
मैंने आप सब हजरात को यहाँ आने की तकलीफ इसलिए दी है कि मेरी यही कोशिश है कि प्रो चेंजर्स और नो चेंजर्स के दरमियान समझौते की कोई सूरत निकल आए। हमें इन इलेक्शंस का भरपूर फायदा उठाना चाहिए। सर्टनली नॉट। गांधी जी हैज सस्पेंडेड द नॉन कॉपरेशन मूवमेंट। ही हैज नॉट विदड्रॉन इट। देयरफॉर देयर शुड नॉट बी एनी चेंज इन आवर प्रेजेंट पॉलिसी। मैं राजा जी से सहमत हूँ। कांग्रेस को नॉन कॉपरेशन जारी रखना चाहिए। मौलाना साहब, समझौते की कोई गुंजाइश नहीं है। पंडित जी जरूर है, आप मेरी पूरी बात तो सुन लीजिए। फरमाइए। जो लोग ये समझते हैं कि वो काउंसिल में जाकर मुल्क की खिदमत बेहतर तौर पर अंजाम दे सकते हैं, वो कांग्रेस का नाम और फंड इस्तेमाल किए बगैर इलेक्शन लड़ सकते हैं, और जो लोग काउंसिल में जाने के खिलाफ है वो कांग्रेस के नाम पर या उसके फंड या उसके जाती असर को काम में लाकर उनकी मुखालफत नहीं करेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि हम आपस में लड़ने के बजाय दुश्मन से अपने अपने तरीके से लड़ें, यानी जो काउंसिल में जाना चाहते हैं काउंसिल में लड़े और जो बाहर रहना चाहते हैं बाहर लड़े। जी, यानी दोनों तरीकों से दुश्मन को तंग किया जाए। एग्जैक्टली, द मोस्ट सेटिस्फाइंग कॉम्प्रोमाइज। नो हार्म, आई एग्री। आई टू। वाह मौलाना, आपकी जहानत का जवाब। आपके इस कारनामे की दाद यूं दी जा सकती है कि इस साल आपको कांग्रेस का सदर चुन लिया जाए। मैं तायद करता हूं। हम सब तायद करते हैं। बहुत बहुत मुबारक हो। शुक्रिया मौलाना साहब, बहुत बहुत मुबारक हो। शुक्रिया। मेरा ख्याल है कि आप कांग्रेस की तारीख में उसके सबसे कम उम्र सदर होंगे। आपकी उम्र होगी यही कोई 35 साल। जी हाँ मौलाना साहब, स्वराज पार्टी की तरफ से मुसलमानों के रिजर्व सीट्स के उम्मीदवार भी इलेक्शन लड़ेंगे, और उधर मुस्लिम लीग बहुत जहर उगल रही है। इस सिलसिले में अब आप पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी आती है। हिंदू मुस्लिम एकजुट। हिंदू मुस्लिम एकजुट। कांग्रेस अमर है। कांग्रेस अमर है। मौलाना आजाद जिंदाबाद। मौलाना आजाद जिंदाबाद। महात्मा गांधी की जय। महात्मा गांधी की जय। हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद हमारी तामीरात की वो पहली बुनियाद है जिसके बगैर न सिर्फ हिंदुस्तान की आजादी बल्कि हिंदुस्तान की वो तमाम बातें जो किसी मुल्क के जिंदा रहने और तरक्की करने के लिए हो सकती हैं महज ख्वाबो ख्याल हैं। सिर्फ यही नहीं कि इसके बगैर हमें कौमी आजादी नहीं मिल सकती, बल्कि इसके बगैर हम इंसानियत के इब्तदाई उसूल भी अपने अंदर पैदा नहीं कर सकते। अगर एक फरिश्ता आसमान की बुलंदियों से उतर आए और कुतुब मीनार पर खड़ा होकर यह ऐलान कर दे कि 24 घंटे के अंदर स्वराज्य मिल सकता है बशर्ते हिंदुस्तान हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद से दस्तबरदार हो जाए, तो मैं स्वराज्य से दस्तबरदार हो जाऊंगा। लेकिन इससे दस्तबरदार ना होऊंगा, क्योंकि अगर हिंदुस्तान को आजादी मिलने में ताखीर हुई तो यह हिंदुस्तान का नुकसान होगा, लेकिन अगर हमारा इत्तेहाद जाता रहा तो यह आलम इंसानियत का नुकसान होगा। महात्मा गांधी की जय। महात्मा गांधी की जय। हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद। हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद। कांग्रेस अमर है। कांग्रेस अमर है। उनतालीस में दूसरी आलमी जंग ने दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया था। 1940 में लाहौर मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान का रेजोल्यूशन पास किया। उसी साल महात्मा गांधी जी के इसरार पर मैंने एक बार फिर कांग्रेस की सदारत संभाली। हुकूमत बरतानिया ने हिंदुस्तान को जंग में झोंक दिया था और गुलाम हिंदुस्तान की फौजें उसके लिए लड़ रही थी, ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस चाहती थी कि हिंदुस्तान आजाद कर दिया जाए
ताकि वो अपनी मर्जी से फिस्ताई ताकतों के खिलाफ जंग में शरीक हो सके। इस मसले का हल दरियाफ्त करने के लिए बरतानवी हुकूमत ने सर स्टेफर्ड क्रिप्स को हिंदुस्तान भेजा, जिनसे कांग्रेस की तरफ से गांधी जी, जवाहरलाल नेहरू और सदर की हैसियत से मैंने बातचीत की। क्रिप्स मिशन नाकाम रहा। कांग्रेस कमेटी पूरी शिद्दत से अपने इस मुतालबे को दोहराती है कि बरतानवी हुकूमत हिंदुस्तान में अपने इक्तदार से दस्तबरदार हो जाए और हिंदुस्तान छोड़ दे। कमेटी हिंदुस्तानी आवाम से अपील करती है कि जो भी मुश्किलात और खतरे उन्हें पेश आए उनका पूरी हिम्मत और इस्तकलाल से मुकाबला करें और उसकी हिदायत की पाबंदी आजादी हिंद के एक फरमा बरदार सिपाही की तरह करें। उन्हें याद रखना चाहिए कि इस तहरीक की बुनियाद अदम तशद्दुद पर है। ऐसा वक्त आ सकता है कि जब हिदायत जारी करना या उन्हें आवाम तक पहुंचाना मुमकिन ही न रहे और वर्किंग कमेटी भी न रहे। जब ऐसा हो तो हर मर्द और औरत जो इस तहरीक से वाबस्ता है बताए हुए आम हिदायत के हुदूद में अमल करे। हर वो हिंदुस्तानी जिसकी मंजिल आजादी है और जो इसके लिए लड़ रहा है इस कठिन राह पर खुद ही अपना नेता बन जाए, जिस पर दम लेने का कोई मुकाम नहीं और जो हिंदुस्तान की आजादी और निजात का रास्ता है। जिसने जुनू को आम किया वो अबुल कलाम, जिसने खिरत का काम किया वो अबुल कलाम, मगरिब को जिसने राम किया वो अबुल कलाम, मशरिक का जिसने नाम किया वो अबुल कलाम। ने रुस्तम अब जहान में ने साम रह गया, मर्दों का आसमां के तले नाम रह गया।